Digvijay Singh, and I welcome you all to my YouTube channel, Excellent Tutorials. Today, we will discuss about 12th class. As we were studying physics, and in last lecture, we have discussed about electric field intensity on axial line of an electric dipole. The topic is on the board, and in the end, the result was electric field intensity on axial line of electric dipole was 2p upon 4 pi epsilon naught x cube. We have discussed it in our earlier class. Today, we will discuss next topic. I'm leaving the result. So, last time, humne electric field intensity nikala tha ek dipole ki axial line ke upar. ठीक है, आज हम आगे अगला टॉपिक निकाल लेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकाल लेंगे. आप एक्सियल नहीं निकालना, एक्सियल हम निकाल चुके थे, आज हम निकाल लेंगे इक्विटोरियल लाइन पे. और एक्सियल लाइन पे क्या आया था हमारा, 2p अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट एक्स क्यूब. वो जो रिजल्ट आया था, मैं उसको साइड में इधर ही छोड़ रहा हूँ. ठीक है, मैं किस लिए छोड़ रहा हूँ, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, आपको नोट्स बनाने हैं और आप लोगों ने ये टॉपिक करना है और ये रिजल्ट याद रखना है. क्यों याद रखना है, अभी हम बात करेंगे क्यों याद रखना है. ठीक है, पहले हम नेक्स्ट टॉपिक कर लेते हैं. तो ये रिजल्ट आगे यूज करेंगे हम. ठीक है, तो अभी हम बात करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी on equatorial line of a dipole. So what we are going to discuss now, we are going to discuss about the electric field intensity on equatorial line of an electric. Suppose there is an electric dipole AB. This is an electric dipole minus Q and plus Q at a point A and B. At point A there is negative charge, whereas at point B there is plus Q charge. Suppose this is the midpoint of AB and this dipole is separated, or this dipole is having separation 2a. So the distance AO will be equal to A. Similarly, the distance OB will be also equal to O. So this is an electric dipole. As we will have to find out the value of electric field intensity on equatorial line, and last time we have discussed about the equatorial line. What is equatorial line? The perpendicular bisector which passes through center of a line is termed as the equatorial line. As we have to calculate the electric field intensity on equatorial line of a dipole, so we have to suppose any point P residing on the equatorial line of a dipole, as this is the equatorial line of electric dipole. And suppose P is a point where unit positive charge is lying. Okay, this is a point P where unit positive charge is lying. तो हम बात कर रहे हैं, AB हमारा क्या है, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है. A पे माइनस Q चार्ज है, B पे प्लस Q चार्ज है, और इनके बीच में जो दूरी है वो 2A है. मिड पॉइंट है आपका O, तो AO A के बराबर, ऐसे ही OB भी क्या है आपका A के बराबर हो जाएगा. अब हमारा इक्विटोरियल लाइन क्या होता है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, तो मिड पॉइंट पे क्या हो, परपेंडिकुलर हो. तो ये आपकी हमने बना दी इक्विटोरियल लाइन. ठीक है, इसके ऊपर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकाली, तो हमने कोई भी पॉइंट मान लिया. यहां पे हमने पॉइंट सपोज कर लिया पी, और इस पी पॉइंट पे क्या सपोज किया हमने, एक प्लस वन चार्ज, एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज. तो हम क्या सपोज करेंगे, सपोज अ यूनिट पॉजिटिव charge is lying at a point P on
इक्विटोरियल लाइन ऑफ अ डाइपोल। तो हमने क्या माना है, एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज है जो कि कहां पे प्लेस्ड है, पी पॉइंट पे। पी पॉइंट क्या है आपका, इक्विटोरियल लाइन पे, ठीक है। अब अगर आप ध्यान दें, यहां पे प्लस वन चार्ज है और यहां पे माइनस। प्लस और माइनस में क्या होता है, अट्रैक्शन। एज पॉजिटिव चार्ज प्लस वन इज रिजाइडिंग एट अ पॉइंट पी एंड ए इज कैरिंग नेगेटिव चार्ज, हेंस दीज आर द अपोजिट चार्जेस। वी नो दैट बाय द प्रॉपर्टी ऑफ चार्जेस अपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट ईच अदर, हेंस ऑल्सो वी नो दैट द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इज फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव, हेंस द डायरेक्शन विल बी दिस। सो वी कैन से दैट electric field intensity due to point A is having this much direction, whereas this is positive charge and similarly this is also a positive charge, and by the property of charge that similar charges tended to repel each other, hence these two charges will repel each other, hence the direction of electric field due to point B will be this। क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज है और प्लस वन पॉजिटिव चार्ज है, इनके बीच में अट्रैक्शन होगा और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव होती है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ए की वजह से होगा इधर की तरफ, और यहां पे पॉजिटिव है, यहां पे पॉजिटिव रिपल्शन होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड बी की वजह से होगा इधर। अब हम सपोज करते हैं, क्या सपोज करते हैं, देखो अगर आप ध्यान दें, ये साइड और ये साइड दोनों के इक्वल है ए ए। मैं एक बार ये ट्राइंगल मान लेता हूं, ये ट्राइंगल, ठीक है, दो ट्राइंगल हो गए हमारे पास। ध्यान देना, एक साइड तो सेम होगी, दूसरी साइड कॉमन होगी, मतलब एक साइड तो सेम है दूसरी साइड कॉमन है, मतलब दो साइड क्या होगी, सेम होगी। दो साइड सेम होना, ऐसा कौन सा ट्राइंगल होता है जिसकी दोनों साइड सेम होती है, कौन सा होता है, आइसोसेलिस ट्राइंगल। कौन सा होता है हमारा, आइसोसेलिस। तो ये आइसोसेलिस ट्राइंगल है, और आइसोसेलिस ट्राइंगल की प्रॉपर्टी क्या होती है, उनके दोनों एंगल क्या होते हैं सेम। ये एंगल अगर थीटा है तो ये भी एंगल क्या होगा आपका, थीटा होगा। तो इतना तो लिख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये क्या है आपका, आइसोसेलिस ट्राइंगल है, ये थीटा तो ये थीटा, ठीक है। मैं बीच में अभी इसके अंदर कुछ चेंजिंग करूंगा बाद में, ठीक है, तो मैं समझा दूंगा आपको, पहले इतना करते हैं, फिर बीच में डायग्राम और हम इसको थोड़ा सा छेड़ेंगे। इसके अंदर मेन चीज क्या है, अगर आपने डायग्राम समझ लिया तो आप इजीली कर जाओगे। देखो मैं आपको एक चीज बता रहा हूं साहब, यूट्यूब के ऊपर आपको हजारों वीडियो मिलेगी, हजार फिजिक्स पढ़ाने वाले मिलेंगे आपको, बहुत सारा, बहुत डिटेल में भी पढ़ाएंगे, ठीक है, अच्छे पढ़ाने वाले भी हैं, ठीक है, बहुत डिटेल में पढ़ाएंगे, लेकिन मैं आपको सिर्फ क्या बता रहा हूं, ठीक है। मेरा काम ये नहीं है कि मैं अपनी नॉलेज दिखाऊं, ठीक है, कि मैं पीएचडी कर रहा हूं, पीएचडी होने वाली है तो मैं अपनी पीएचडी वाली चीज आपको बताऊं, ठीक है, लेकिन मेरा जो बेसिक काम है वो क्या काम है, आपको आपको कंसेप्ट तक समझाना। हाँ, ये मेरी गारंटी है, मैं आपको ज्यादा मुश्किल चीजें ना बताते हुए इजीली आपको कंसेप्ट समझा दूंगा, ठीक है। मेरा काम है समझाना, वो इजीली मैं समझा दूंगा, कोई इश्यू नहीं होगा, ठीक है। तो हम इसके अंदर डायग्राम के अंदर कुछ प्लस माइनस करेंगे, पर पहले कुछ इसको थोड़ा सा और सिंपल सी बात कर लेते हैं। तो हमें क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालनी है यहां पे, इस पॉइंट पे, ठीक है, यहां पे तो दो आ गई, ठीक है, दो आ गई, तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, इसका रिजल्ट निकालना पड़ेगा। रिजल्ट निकालने से पहले मैं सबसे पहले कुछ और चीज देख लेता हूं। मैं सपोज करता हूं ये कितने डिस्टेंस पे है, ये मान लो एक्स डिस्टेंस पे, ठीक है। हमने क्या सपोज किया, आपका ओपी जो है ये कितना है, एक्स है, ठीक है। AO which is equal to OB which is equal to A, AO which is equal to OB which is equal to A, ये तो भाई ऐसी। अब अगर मेरे को AB निकालना पड़ा, AB तो AB का स्क्वायर किसके बराबर होगा, AO का स्क्वायर प्लस में OB का स्क्वायर, AB का स्क्वायर इज इक्वल टू AO का स्क्वायर प्लस का OP का स्क्वायर। तो AB का स्क्वायर इज इक्वल टू AO का स्क्वायर मींस A स्क्वायर प्लस OP का स्क्वायर मतलब x स्क्वायर। ये तो आ गया आपका AB स्क्वायर, मेरे को AB स्क्वायर थोड़ी, मेरे को तो AP चाहिए। AP क्या आ जाएगी आपकी, अंडर रूट a स्क्वायर प्लस का x स्क्वायर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। तो मैं इस साइड को यहां पे क्या लिख रहा हूं, अंडर रूट a स्क्वायर प्लस x स्क्वायर। चाहता तो मैं सीधा लिख देता, बता देता है हमारा पाइथागोरस थ्योरम से आया, पर बाकी फिर भी अगर किसी बच्चे को मान लो सीधा नहीं भी समझ में आता, इसीलिए मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन करके बताया। ऐसे ही आप ध्यान दो, मैं एक तो बता रहा हूं आपको, दूसरा सिमिलरली देखो ये ए है,
इसका स्क्वायर किसके बराबर होगा, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर मतलब ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर अंडर रूट, ये भी क्या हो जाएगा अंडर रूट ए स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। ठीक है, तो अगर हम ध्यान दें, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था आइसोसेलिस ट्रायंगल बने गए, ठीक है, ये कॉन्ग्रुएंट तो है ही आइसोसेलिस क्योंकि दो साइड इक्वल होगी, मैंने किस बेस पे कहा था दो साइड तो आपकी ये हो गया और ये क्या हो गया आपका इक्वल हो गया, तो आपका आइसोसेलिस ट्रायंगल ये थीटा, तो हमारा अगर मैं आपसे एक जनरल सी बात करूं, मैंने आपको बताया ईए की डायरेक्शन इधर ईबी की डायरेक्शन इधर, दोनों इस टाइप से अपोजिट डायरेक्शन में है, हम यहां पे कौन सा लॉ लगा सकते हैं, हम यहां पे लगा सकते हैं पैरेललोग्राम लॉ, क्या लगा सकते हैं पैरेललोग्राम लॉ, पैरेललोग्राम लॉ इस टाइप से आपका दे देगा ओवरऑल ई इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। ठीक है, तो पैरेललोग्राम लॉ लगाया, ट्रायंगल लॉ तो लगा नहीं सकते क्योंकि ऑर्डर सेम होना चाहिए, ऑर्डर अपोजिट होने पे कौन सा लॉ लगता है पैरेललोग्राम लॉ, पैरेललोग्राम लॉ लगाते ही ये डायरेक्शन आ गई, अब ये डायरेक्शन आई, अब आप ध्यान देना इसके अंदर ये और ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, ये अगर एंगल थीटा तो ये भी एंगल क्या हो जाएगा आपका थीटा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ये लाइन इसके पैरेलल है अगर ये थीटा तो ये भी एंगल क्या हो जाएगा आपका थीटा, कौन सा एंगल कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है कौन सा एंगल कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल। ठीक है, मैं एक बार आपको यहां पे कुछ बता दूं इसी से रिलेटेड, थोड़ा आपको मान लो डायग्राम छोटा इस वजह से ना भी समझ में आ रहा हो, तो ये थीटा था तो ये थीटा हो गया, ये थीटा तो ये थीटा हुआ, ठीक है इधर आपका था ई बी, इधर था आपका ई ए, अब ध्यान देना कोई भी वेक्टर अगर ये ए है और थीटा एंगल पे इंक्लाइन होता है तो ये वाली साइड क्या होती है, ये होती है आपका ए कोस थीटा, क्यों होता है ए कोस थीटा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमेशा क्या होता है वेक्टर इनटू कोस थीटा, और वर्टिकल कंपोनेंट क्या होता है वेक्टर इनटू साइन थीटा, ऐसे ही ध्यान दो ये वेक्टर है और ये इसका हॉरिजॉन्टल है, ठीक है ये उल्टा बना हुआ है ना, ये वेक्टर है और ये इसका क्या है हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इसका ये क्या हो जाएगा ई ए कोस थीटा, ठीक है ऐसे ये वेक्टर है ई बी और ये थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है तो इसका ये क्या हो जाएगा, इसकी वजह से ये क्या हो जाएगा आपका ई बी कोस थीटा, क्या हो जाएगा ये ई बी कोस थीटा। ठीक है देखो ये था थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है, 11th क्लास में पढ़ के आए हो वेक्टर्स, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इसकी वजह से क्या हो गया ए कोस थीटा, अब इसको भूल जाओ ऊपर वाला थे ई बी, थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है इसकी वजह से हो गया ई बी कोस थीटा। ठीक है तो ये मेरे को आपको समझाना था, ये समझाना था, अब मैं इसको लिख सकता हूं, एक तो क्या आया था ई बी कोस थीटा और एक आया था ई ए कोस थीटा। ठीक है अब मैं इसको रब कर देता हूं क्योंकि मेरे को कैलकुलेट भी करना है, मैंने आपको ये अलग से बना के डायग्राम समझा दिया, इसलिए समझाया कि मान लो किसी को थोड़ा बहुत होच पोच भी हो रहा हो, कोई कंफ्यूज हो जाता है इसके अंदर, तो अब ये हमारा ओवरऑल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या आगी, ए की वजह से भी इधर और बी की वजह से भी इधर, कौन सा कंपोनेंट होगा आपका कोस थीटा, और इधर वाला अगर कंपोनेंट देखें ये आता आपका ई बी साइन थीटा, और इधर वाला कंपोनेंट देखे तो ई ए साइन थीटा। ठीक है ईबी साइन थीटा और ईए साइन थीटा ये अपोजिट डायरेक्शन में आते हैं। देखो सबसे पहले हम ईए और ईबी निकाल लेते हैं, ईए क्या आएगा, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होती है क्यू अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट इनटू डिस्टेंस का स्क्वायर, डिस्टेंस था एपी, एपी का स्क्वायर, ठीक है और एपी तो था आपका अंडर रूट ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर, और एपी का स्क्वायर क्या था आपका ए स्क्वायर इंटू एक्स स्क्वायर, सीधा हम पुट कर देते हैं Q अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट ए स्क्वायर प्लस में x स्क्वायर, बीपी भी आपका यही है तो बीपी का स्क्वायर भी क्या हो जाएगा आपका ए स्क्वायर प्लस का x स्क्वायर। अब ऐसे ही हम अगर ई बी निकाल लें, ई बी क्या आएगा Q अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट बीपी का स्क्वायर विच इज इक्वल टू Q अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट ए स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर, ठीक है कि नहीं है। अगर आप ध्यान दो
यही सेम वैल्यू तो ई ए है और यही सेम वैल्यू ई बी है, तो मैं यहां पे लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता, ई बी इज इक्वल टू ई ए और ई ए इज इक्वल टू ई बी, ठीक है। तो मैं कहीं पे अगर ई ए की जगह ई बी लिख दू या ई बी की जगह ई ए लिख दू तो गलत नहीं होगा, क्यों? क्योंकि प्रैक्टिकली देखो हमने निकाल के देखा है ई और ई बी क्या है आपका सेम है। अगर मैं यहां पे ई ए साइन थीटा की जगह इसको मैं ई बी साइन थीटा लिख दू, नीचे की तरफ जो है ई बी साइन थीटा लिख दू, ऊपर भी ई बी साइन थीटा, वर्टिकल कंपोनेंट तो एक दूसरे को क्या कर जाएगा, कैंसिल आउट कर गया। वर्टिकल कंपोनेंट क्या कर गया, एक दूसरे को कैंसिल आउट, बचा क्या केवल हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। तो ओवरऑल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी किसकी वजह से आएगी, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ठीक है, था वर्टिकल कंपोनेंट भी, पर वर्टिकल कंपोनेंट एक दूसरे को क्या कर रहा है, कैंसिल आउट कर रहा है, क्योंकि एक तरफ EB साइन थीटा था, एक तरफ EA साइन थीटा था, तो EB और EA सेम है, तो मैं EB EA साइन थीटा को EB साइन थीटा लिख सकता हूं, तो इससे ये कट गया। अब बचा जो हमारा केवल क्या बचा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की वजह से ओवरऑल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी विच इज इक्वल टू EA cos थीटा प्लस का EB cos थीटा, सेम डायरेक्शन है तो जुड़ जाएंगे। अब फिर वही बात है भाई, ईए और ईबी क्या है, सेम है, तो मैं ईए की जगह फिर क्या लिख दूं, ईबी लिख दूं, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ईए की जगह ईबी, तो ये हो जाएगा ईबी कोस थीटा प्लस ईबी कोस थीटा, मतलब टू ईबी कोस थीटा। ओवरऑल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या है, ये ओवरऑल इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी विच इज ई इक्वेटोरियल दैट इज इक्वल टू टू ईबी कोस थीटा, तो ई इक्वेटोरियल जो कि थी 2 इंटू ईबी, ईबी की वैल्यू देखो क्या थी, ईए और ईबी सेम था ना, क्या था, Q अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट ए स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर, तो ये क्या बना 2 ईबी इंटू कोस थीटा हो रहा है इंटू यहां पे क्या है आपका कोस थीटा, ठीक है, तो 2 ऊपर एज इट इज, Q एज इट इज अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट ए स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर इंटू कोस थीटा। इस ट्राइंगल के अंदर आ लो, कोस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, एंगल के साथ वाली चीज क्या होती है, बेस, तो कोई भी ये ले लिया हमने, तो बेस कितना है यहां पे, कोस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ए अपॉन हाइपोटेनियस क्या है अंडर रूट में ए स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर, ठीक है भाई, अंडर रूट में ए स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर। तो ई इक्वेटोरियल को आप कैसे लिख सकते हैं, टू क्यू इंटू ए, ठीक है, अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट, देखो ए स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर की पावर एक लिख सकता हूं मैं इसको, और इसको क्या लिख सकता हूं, ए स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर की पावर आधी, मींस ए स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर की पावर हाफ, तो हम इसको लिख सकते हैं ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर की पावर 1 प्लस में हाफ, मतलब 1 एंड हाफ मतलब डेढ़, डेढ़ की वैल्यू क्या होती है 3/2, 3/2। आप इसको सोल्व करेंगे तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, क्यू इंटू 2a, 2 को उधर ले गया, क्यू इंटू 2a ए के साथ लिख दिया मैंने, अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट ए स्क्वायर प्लस में एक्स स्क्वायर की पावर 3/2 लिख सकते हैं ना। एक बार मैं जल्दी से फिर रिवाइज करा देता हूं, देखो माइनस क्यू प्लस क्यू, 2a सेपरेशन थी, ए ओ ए है, ओ बी क्या है, सिमिलरली द वैल्यू ऑफ ओ बी इज ए, सपोज देयर इज अ पॉइंट पी लाइंग ऑन इक्वेटोरियल लाइन ऑफ अ डाइपोल व्हिच इज सिचुएटेड एट अ डिस्टेंस एक्स, एज A is carrying negative charge and B is carrying positive charge. So the direction of electric field intensity will be this one. So the direction of EA is this one. And similarly, both are at point B and point P. Both are carrying positive charge. Hence, the direction of EB is this. As we know that there are two different direction of electric field intensity. Hence, we will have to resolve this. And now, on parallelogram law, by applying parallelogram law, this is the overall direction of electric field intensity. Now we can resolve this E and EB along their component. The
horizontal component of EA is EA cos theta. Similarly, the vertical component is EA sin theta. Similarly, the horizontal component of EB is EB cos theta and vertical component is EB sin theta. Now, numerically, AP is equal to BP or AP square is equal to BP square. Similarly, on finding the value of electric field intensity due to point A, the value turns out to be Q upon by 4 pi epsilon naught A square plus X square. Similarly, on finding the value of electric field intensity due to point B, the value turns out to be Q upon 4 pi epsilon naught A square plus my X square, which ultimately results the same value of EA and EB. So, the value of electric field intensity due to point A and point B both is same. Okay, so we can say that as the direction, as the electric field intensity in both cases same, so we can substitute the value of EA as EB in this vertical component. As the vertical component is EA sin theta, we can write down it as EB sin theta. As EB sin theta has downward direction and here EB sin theta is having upward direction, as these both the values are same and the direction is different or opposite, so both the vertical component cancel out. The only electric field intensity is due to the horizontal component, due to which overall the equatorial remains EA cos theta plus EB cos theta. As EA and EB are equal, hence we can substitute the value of EA as EB. So overall electric field intensity turns out to be 2 EB cos theta. After substituting the value of EB from here to there and putting the value of cos theta from here, as we know that cos theta is base upon hypotenuse, as base is a and hypotenuse is a square plus x square e power half. After substituting these values, the value turned out to be 2 into qa, and now we have written 2 into q into a as q into 2a. Okay, as this value is a square plus x square is having power 1 over here, and after substituting the value of cos theta, a square plus x square under root means a square plus x square raised to the power 0.5. As these are multiplied, hence the overall power will get added and the overall power will be 3 by 2 or 1.5. Hence we have substituted the value of 1.5, which is equal to 3 by 2. And we know that the product of q into 2a yields p. What is p? Dipole moment. Last time we have discussed that what is dipole moment. It is a measure of strength of electric field and it is q into 2a. P ko hum kya kehte the? Dipole moment, jo ki q into 2a ke barabar hota tha. To q into 2a ki jagah hum p put kar sakte hain. Niche hai 4 pi epsilon naught a square plus mein x square ki power 3 by 2. Last topic mein jo kiya tha, same hume isme karna padega. As A is very, very small. बहुत ज्यादा 10 की पावर माइनस 10, 10 की पावर माइनस 12, 10 की पावर माइनस 8 में होगा, तो a square 10 की पावर माइनस 16 चला जाएगा, 18 चला जाएगा, 20 चला जाएगा, 10 की पावर माइनस 22, जो कि बहुत ज्यादा छोटा होगा, तो हम क्या कहें? So a square can be neglected. देखो एडिशन में नेगलेक्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन में नहीं कर सकते. यहां पे तो a स्क्वायर एडिशन में है इसके साथ, ठीक है. तो ये a स्क्वायर को हम क्या कर सकते हैं? नेगलेक्ट कर सकते हैं. सो आफ्टर नेगलेक्टिंग a स्क्वायर, द वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ऑन इक्वेटोरियल लाइन ऑफ ए डाइपोल टर्न्स आउट टू बी p अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट a स्क्वायर. तो हटा ही दो, ये हम मानते नहीं a स्क्वायर है, x स्क्वायर की पावर 3 बाई 2, x स्क्वायर की पावर 3 बाई 2. यहां पे 2 से 2 कैंसिल हो गया, तो p अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट, बचा क्या? x की पावर 3 मींस x क्यूब. तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ऑन इक्वेटोरियल लाइन ऑफ एन इलेक्ट्रिक डाइपोल इज p अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट x क्यूब, ठीक है. कल हमने निकाली थी, मैंने रब नहीं किया था, स्टार्टिंग में बोला था एक्सएल के लिए 2p upon 4 pi epsilon naught x cube. अगर मैं रेशियो लेता हूं, कल जो निकाला था EXL क्या निकाला था? 2p upon 4 pi epsilon naught x cube upon में अगर मैं E equatorial जो आज निकाला है upon में E equal कर देता upon में
पी अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट एक्स क्यूब, जो कि मैं ऐसे लिख देता हूं, 2 पी अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट एक्स क्यूब, तीसरा बटा है पी, तो इधर ही आएगा, चौथा बटा ऊपर चला जाएगा 4 पाई एप्सिलॉन नॉट एक्स क्यूब, तो इससे ये कैंसिल 4 पाई एप्सिलॉन नॉट एक्स क्यूब से, पी से पी कैंसिल, बचा क्या आपका 2 अपॉन में 1। तो ई एक्सियल अपॉन ई इक्विटोरियल क्या बचा आपका 2 अपॉन में 1, या मैं बोलूं ई एक्सियल ई इज टू ई इक्विटोरियल आपका क्या आया 2:1, आया कि नहीं आया। तो कई बार कभी कभार ऐसा होता है 5 नंबर के अंदर पूछ लेते, शो दैट द रेशियो ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ऑन एक्सियल लाइन ऑफ एन इलेक्ट्रिक डाइपोल टू इक्विटोरियल लाइन ऑफ इलेक्ट्रिक डाइपोल इज 2:1, तो आपको एक्सियल और इक्विटोरियल दोनों निकाल के रेशियो निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो मैंने इसीलिए रब नहीं किया था, ये वैल्यू आपकी यहां पे यूज हुई है, वैसे आपका टॉपिक इक्विटोरियल वाला था यहां तक। आगे फिर हमने जो आपको एक्स्ट्रा करना पड़ता उस केस में वो ये है। ठीक है, तो वी हमने क्या निकाल लिया है, हमने इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकाली आज इक्विटोरियल लाइन पे। ठीक है, लास्ट टाइम हमने क्या निकाला था, एक्सियल लाइन पे निकाला था, आज हमने निकाला है इक्विटोरियल लाइन पे। ठीक है, मैंने देखा था बस एक ही बच्चों को प्रॉब्लम थी इंडक्शन की, वो आज ही हम करेंगे। ठीक है, मैं सोच रहा था कि अगर एक दो बच्चों की और कोई प्रॉब्लम वगैरह हो जाती तो एक साथ ही डाउट क्लास रख देते। ठीक है, लेकिन अब बच्चों को ज्यादा प्रॉब्लम है नहीं, एक ही बच्चे को प्रॉब्लम थी और एक ही टॉपिक के अंदर थी, तो वो टॉपिक आपको आज मैं करा दूंगा। तो एक्सेल और इक्विटोरियल लाइन का था। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया होगा, ये तो आपका एक्सेल का था, मैं इक्विटोरियल का और रिजल्ट यहां पर लिख देता हूं। इक्विटोरियल यह है आपका पी अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट एक्स क्यूब। ठीक है, यह है आपका ई इक्विटोरियल। ठीक है, मैं आपका बाकी सारा का सारा ये रब कर देता हूं। ठीक है, और हम एक छोटा सा टॉपिक और करते हैं, और उस टॉपिक के बाद में फिर जो आपको जो डाउट थी बच्चे की वो डाउट लेते हैं इंडक्शन वाला। ठीक है, और इतने मैं रब कर रहा हूं, इतने मैं आप लोगों से फिर वही बात करूंगा, वही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना वीडियो को, चैनल को लाइक करना, शेयर करना वीडियो को भी और चैनल को भी शेयर करना, आपका व्हाट्सएप पे शेयर करना। ठीक है, फालतू से फालतू लाइक हो। ठीक है, देखो कोशिश बहुत करी जाती है। ठीक है, और वही बात है, अगर चाहे तो ये वीडियो बड़ी भी बहुत हो जाए। ठीक है, बहुत सारी चीजें इसमें ऐड की जा सकती हैं, लेकिन मेरा मोटिव ये नहीं है कि मेरे को अपनी नॉलेज दिखानी है, मेरा मोटिव सिर्फ इतना है कि आपको कैसे सिंपल तरीके से ये चीजें समझाई जाए। और सबसे पहले क्या होता है कि हमें अगर 100 out of 100 स्कोर करना पड़ता है ना, अब फिजिक्स में 70 out of 70 स्कोर करना पड़ता है, तो 70 out of 70 स्कोर करने के लिए हमें A to Z सारी चीज लेके चलनी पड़ती है। ठीक है, सारी चीज अगर लेके चलेंगे तभी हमारी बात बनेगी। लेकिन क्या होता है, हम लोग कई बार ऐसा होता है सारी चीज लेके चलने की कोशिश करते हैं एक सब्जेक्ट में और बाकी सब्जेक्ट हमारे पीछे रह जाते हैं। ठीक है, तो मेरी पूरी कोशिश ये है कि जो मैं आपको करा रहा हूं, जो मैं आपको अभी बता रहा हूं, और भी आपको एक्स्ट्रा न्यूमेरिकल वगैरह होर्स हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स और भी आपका सैंपल पेपर की भी चीजें, काफी सारी चीजें एनसीईआरटी एग्जाम्पलर एनसीईआरटी प्रॉब्लम वो सारी चीजें कराई जाएंगी, लेकिन अभी जो मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको बहुत सिंप्लीफाई करके चीजें बता रहा हूं, बिल्कुल जैसे होता है ना घरों में बात करते हैं उसी टाइप से मैं आपको समझा रहा हूं। मैं कोई यहाँ पे हवाबाजी नहीं कर रहा या कुछ और, मैं सीधा सिंपल बात कर रहा हूं, जितना सिंपल से सिंपल हो सके वो बातें कर रहा हूं, सिंपल से सिंपल समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ठीक है, जिससे कि बिना बर्डन के आप कंफर्टेबल हो जाओ इसके अंदर, और कंफर्टेबल होने के बाद में इजीली, मतलब कि मैं आपको बता रहा हूं सिर्फ, अगर आप इतना भी अगर कोई कर लेता है जो मैं आपको जैसा बता रहा हूं सिर्फ उतना भी अगर ढंग से कर लेता है तो 70 में से 50 नंबर तो इजीली दे सकता है, सिर्फ इतना करने के ऊपर भी, सिर्फ जो चीजें मैं आपको करा रहा हूं या कराता जाऊंगा,
और हालांकि अगर आप और भी ध्यान दोगे और जो चीजें आपको गाइड करी जाएंगी वो भी करोगे तो 70 आउट ऑफ 70 आपके आ जाएंगे। लेकिन अभी सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है कि नई क्लास है, नई क्लास के अंदर हमें डर भी ना लगे, बिना प्रॉब्लम के हम इजीली क्या हो जाएं, हम क्लास के अंदर घुल मिल जाएं। घुल मिल जाएं मतलब क्लास के अंदर, ऐसा नहीं कि स्टूडेंट के अंदर घुलना मिलना, मतलब सब्जेक्ट हमें इजीली समझ में आने लग जाए। ठीक है, एक सब्जेक्ट को आप कितना मुश्किल बना दो, कितना इजी बना दो। मैं आपको इसमें स्टार्टिंग से भी होट्स करा सकता था, ठीक है, हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल स्टार्टिंग से भी हो सकती थी, लेकिन मैं अभी आपको जस्ट सिंप्लीफाई करके चल रहा हूं। ठीक है, तो मेरी ये रिक्वेस्ट है आपसे कि जो आपको चीजें सिंप्लीफाई करके बताई जा रही है ना, उसको आप इजीली अच्छी तरीके से करते रहो, बार बार करते रहो। ठीक है, फिर बाद में आपको चीजें तो कराई जाएंगी, ए टू जेड सारी चीजें कराई जाएंगी आपको, हर लेवल का कराया जाएगा। ठीक है, लेकिन वही है ना, हमारे इंडियंस की खासियत होती है, क्या खासियत होती है कि हम कोई भी काम स्टार्ट करते हैं बड़ी जोश से स्टार्ट करते हैं और पूरा जी जान लगा देते हैं, हम सबसे जबरदस्त तरीके से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, पूरा जी जान लगा देते हैं। अगर मान लो किसी ने एक्सरसाइज करनी है, जिम में जाना, तो स्टार्टिंग में इतना जान लगा देगा, फिर शरीर दुखेगा धीरे धीरे, फिर भी वो लगाया जा रहा है, फिर कोई प्रॉब्लम हो जाएगी, हम उतना ही जल्दी फिर बंद कर देते हैं उस काम को। ठीक है, तो मैं ये नहीं चाहता कि इतना जोश से वो हो। ठीक है, हाँ जोश होना चाहिए, अच्छी बात है। ठीक है, जोश हो, हम आगे बढ़े। ठीक है, तो हम इतना ऐसा नहीं कि आप एकदम इतना जोश लगाओ या इतना मैं भी आपको बहुत सारा कंटेंट एकदम प्रोवाइड कर दूं। हाँ, आपका स्टडी कंटेंट आएगा, आ रहा है आपका कंटेंट, स्टडी कंटेंट आएगा। ठीक है, लगातार आता रहेगा, तो आप उस चीज को करते रहना। ठीक है, तो आपको जो चीजें बताई जा रही है, कराई जा रही है, और मैं आपको फिर ये बता रहा हूं, हर साल हमारा रिजल्ट बहुत अच्छा आता है। ठीक है, काफी बच्चों के मतलब जब वो आते हैं हमारे पास, तो उनसे पूछो कितना, मतलब जो एक्सपेक्ट कर नहीं सकते उतना उनका रिजल्ट आता है। ठीक है, और कुछ स्टूडेंट्स जो पढ़े हैं हमारे पास, आप में से भी कुछ देख रहे होंगे, उनका भी आया होगा, और अभी भी जो देख रहे हैं उनका भी रिजल्ट आएगा, ऐसा नहीं है। हाँ, बस आप प्रॉपर गाइडेंस फॉलो करें और प्रॉपर जो आपको चीजें बताई जा रही है वो आप करते रहे, नोट्स बनाते रहे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, नोट्स बनाते रहे। ठीक है, क्या होता है, कुछ चीजें हम स्टार्टिंग से लेके मतलब मोटे मोटे, मेरे तो लगे हमें मोटे मोटे चश्मे लगा के हम बैठ जाए, हम बिल्कुल सीरियस होके बैठे रहे, करते रहे करते रहे करते रहे, नहीं ऐसा भी लाइफ नहीं होनी चाहिए। लाइफ के अंदर इंसान को सारी चीज करनी चाहिए, पढ़ना भी चाहिए, हंसी मजाक भी करना चाहिए, खेलकूद भी करनी चाहिए, हर चीज होनी चाहिए लाइफ के अंदर। अगर आप खाली पढ़ने ही बैठ गए और कुछ नहीं, और बात बातचीत करनी नहीं आती आपको, वैसे वो हिंदू हो गए, तो वही बात है, खाली परसेंटेज से भी नौकरी नहीं मिलती है। ठीक है, तो मैं आपको वही चीजें बता रहा हूं कि जो चीज मोटी मोटी चीज मैं आपको बता रहा हूं, अगर ये चीज आपने कर ली तो बाकी आप प्लस माइनस पढ़ पढ़ा के इजिली आप कर जाओगे, और थोड़ा बहुत आपको भी टाइम मिले, आप भी अपनी हेल्थ पे और चीजों के ऊपर ध्यान दे सके। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हम इस चीज में बिलीव नहीं करते कि आपके ऊपर बहुत ज्यादा बर्डन डाल दिया जाए, नहीं, बिना बर्डन के करेंगे ना, आराम से मस्ती से करेंगे। ठीक है, जब हम कोई चीज आराम से कर सकते हैं, खेल कूद में कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं, हाँ देखो वीडियो तो आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है, थोड़ा तो आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन हम अगर किसी चीज के अंदर थोड़े एफर्ट से अगर ज्यादा रिजल्ट ला सकते हैं। ठीक है, एक तो आप मतलब पूरा एफर्ट लगा रहे हैं, कई बच्चे ऐसे होते हैं कि वो उनकी प्रॉब्लम ये होती है, हमसे पूछते हैं कि सर मैं तो खूब पढ़ता हूँ या खूब पढ़ते हो, ठीक है, लेकिन मेरे नंबर नहीं आते, देखो क्या होता है। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो थोड़ा बहुत पढ़ने के बाद में नंबर ले आते हैं, पहली बात तो कंसंट्रेशन कितना है, रेगुलरिटी कितना है, ये डिपेंड करती है। फिर क्या है, एक मेंटली स्ट्रांग होना सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, अगर आप मेंटली स्ट्रांग है ना, मेंटली स्ट्रांग है अगर आप, तो आप फिजिक्स भी कर जाएंगे, केमिस्ट्री भी कर जाएंगे, मैथ भी कर जाएंगे। अगर आपको कुछ और प्रॉब्लम आई ना, अगर मान लो घर में कोई प्रॉब्लम आई, तो घर वालों की भी हेल्प कर पाएंगे, घर वालों को ऐसा भी हो सकता है आप गाइड कर पाए। ठीक है, आप कल को लाइफ में किसी प्रॉब्लम के अंदर फंस गए तो वहां से भी निकल पाएंगे। अगर आपको बात करने की चीज आई कहीं पे, कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी टेस्ट हुई, आप बाई चांस थोड़ा वो डाउन भी है, ठीक है, अगर मान लो कोई कम्युनिकेशन स्किल में डाउन है, या किसी की कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छी है, ठीक है, लेकिन उसके अंदर थोड़ा सा डर है, वो बोल ही नहीं पाएगा, किसी की कम्युनिकेशन स्किल थोड़ी डाउन है, वो मेंटली स्ट्रांग है, डाउन होने के बावजूद बोल जाएगा और वो आगे बढ़ जाएगा। तो मैं यही चाहता हूं कि आपकी ऑल अराउंड डेवलपमेंट हो। ठीक है, तो हमारा यही मकसद है। ठीक है, तो आप लोग ये करते रहना, पढ़ते रहना। ठीक है, अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ऑन एनी पॉइंट
पॉइंट ऑफ अ डाइपोल, एक डाइपोल है भाई। अभी हमने एक सेल और इक्विटोरियल की बात कर ली, मैं देखो एक सेकंड के अंदर बात कर रहा हूं, मैं ज्यादा नहीं बता रहा आपको इसके बारे में। माइनस क्यू प्लस क्यू है, मान लो कोई भी ये पॉइंट आ गया, ठीक है, यहां से हमें निकालना है, ठीक है। अब देखो यहां से अगर कोई भी है पॉइंट, तो इसके दो कंपोनेंट बनेंगे, मान लो ये जो भी एंगल आएगा दो कंपोनेंट बनेंगे, कोस और एक साइन। कोस किसका बनेगा, एक्सियल वाला जो था, मान लो आपका ये इस टाइप से ई की डायरेक्शन है, सपोज कर लेते हम, एक इधर बनेगा और एक इधर बनेगा, थीटा एंगल पे था, तो ये वाला आपका कोस कंपोनेंट होता है अगर ये थीटा होता है, और ये वाला आपका साइन कंपोनेंट होता है, आपको पता है। अब कोस कंपोनेंट किसका होगा, एक्सियल का, और साइन कंपोनेंट किसका होगा आपका, इक्विटोरियल का। तो एक्सियल वाले का कोस कंपोनेंट होगा तो बन जाएगा 2p cos theta अपॉन 4π epsilon not x cube। देखो 2p upon 4π epsilon not x square x cube, ये तो निकाला था हमने एक्सियल का, लेकिन एक्सियल इधर की तरफ होती है, तो एक्सियल मतलब हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमेशा क्या होता है, cos, तो याद आएगा, और इक्विटोरियल होता है वर्टिकल कंपोनेंट, तो इक्विटोरियल निकाला था p upon 4π epsilon not x cube, ये निकाला था, और ये वर्टिकल कंपोनेंट होता है, तो हम यहां पे क्या लगा देंगे, sin theta, ठीक है। अब ये वाला जो आ जाएगा ना आपका, मतलब ये वाला जो कंपोनेंट जो आएगा, ये आया आपका 2p cos theta upon 4π epsilon not x cube, और ये वाला जो आएगा, ये आएगा आपका p sin theta upon 4π epsilon not x cube, ठीक है। और ओवरऑल इनका जो रिजल्टेंट आएगा वो इस टाइप से आएगा, उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अंडर रूट में 2p cos theta अपॉन 4π epsilon not x cube इसका स्क्वायर प्लस का p sin theta अपॉन 4π epsilon not x cube इसका होल स्क्वायर, ये टोटल का अंडर रूट। वैसे देखो ये आता नहीं है, ये आता नहीं है, पर बाई चांस कभी कभार बाई चांस अगर पूछ लिया, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर ऑफ द रेयर केस की बात है, मैं इसीलिए आपको जल्दी जल्दी बता रहा हूं। अगर देखो ध्यान दो, p इसमें भी कॉमन आ गया, ठीक है, यहां पे भी स्क्वायर है, यहां पे भी स्क्वायर है, बाहर आके अंडर रूट होके खाली p बच जाएगा। 4π epsilon not इधर भी है x cube, और 4π epsilon not x cube इधर भी है, बाहर आके इनका स्क्वायर है, बाहर आके अंडर रूट आके 4π epsilon not x cube, ये भी अंडर रूट से क्या आ गया आपका, बाहर आ गया। ऊपर क्या बचा, 2 cos थीटा का स्क्वायर, पर 2 का स्क्वायर हो गया 4 cos स्क्वायर थीटा, प्लस का इधर बच गया sin स्क्वायर थीटा, खाली साइन थीटा बचा था ना, स्क्वायर क्या हो गया, साइन स्क्वायर थीटा। अब मैं इसको क्या लिख सकता हूं, पी अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट एक्स क्यूब अंडर रूट में 4 कोस स्क्वायर थीटा को लिख सकता हूं मैं, कोस स्क्वायर थीटा साइन स्क्वायर थीटा को इधर लिख देता हूं मैं, प्लस का 3 कोस स्क्वायर थीटा। देखो ऐसे कैसे लिख दिया मैंने, देखो 4 कोस स्क्वायर थीटा को लिखा मैंने, 1 प्लस 3 कितना होता है 4, तो कोस स्क्वायर थीटा प्लस 3 कोस स्क्वायर लिख तो सकता हूं, और आपको पता है cos स्क्वायर थीटा प्लस sin स्क्वायर थीटा क्या होता है 1, ये वैल्यू क्या आ जाएगी, p upon 4 pi epsilon not x cube 1 प्लस में 3 cos स्क्वायर थीटा। ये टॉपिक दे रखा है बुक में, टॉपिक तो क्या है, ये क्वेश्चन कभी कभार, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर केस है, मैंने आपको फिर भी बता दिया, कुछ नहीं है, पीछे हमने ये निकाला था हॉरिजॉन्टल, एक्सियल वाला हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो जाएगा, एक्सेल वाले पे cos थीटा कर देंगे, इक्विटोरियल वाले पे sin थीटा लगा देंगे, इनका रिजल्टेंट लगा देंगे, पाइथागोरस थ्योरम इस टाइप से सॉल्व कर देंगे, सॉल्यूशन हो जाएगा। किसी को समझ में आ गया बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आ गया तो आप फिर बोलोगे तो कोई बात नहीं, दोबारा समझा देंगे, वैसे इतने काम की चीज ये है, ठीक है। तो ये आपका किसी भी पॉइंट पे आप इस टाइप से निकाल सकते हो। अब मैं बात करता हूं इंडक्शन की, ये प्रॉब्लम थी भाई एक दो बच्चों को इंडक्शन की, इंडक्शन उनको प्रॉपरली समझ में नहीं आया था, तो ध्यान देना, इंडक्शन में आपको समझा देता हूं, मैं केवल देसी भाषा में बहुत सिंपलीफाई करके चीजें बता रहा हूं, ठीक है। इंडक्शन देखो, इंडक्शन के कुछ एग्जांपल, जब आप छोटे थे बालों के अंदर स्केल रगड़ते थे और छोटा सा पेपर होता था वो ऊपर उड़ जाता था, वो किस वजह से होता था, इंडक्शन की वजह से, ठीक है। अभी मैं मास्क लेके आया था, मेरे को घर के लिए आटा लाना था, ठीक है, तो मास्क था, जो मास्क था ना इस टाइप से वो था, वो मास्क बाय चांस कहीं पे रगड़ खा गया, वो मेरे को भी नहीं पता, मैंने इस टाइप से किया ना तो मेरे हाथ के बाल ना इस टाइप से मास्क की तरफ उठे,
तो भी इंडक्शन था। ठीक है, ये इस टाइप से ही कुछ चीजें आपने देखा होगा, कि कपड़े के पास आते हैं कोई भी चीजें हमारा, कभी कभार, हर बार नहीं होता ऐसा, कभी कभार ऐसा होता है वो चीज क्या होने लगती है, बाल हमारे उठने लग गया, गुब्बारे को इस टाइप से बालों में रगड़ा वो दीवार के चिपक जाता है। ये कुछ देसी चीजें हैं जो हमने देखी हैं। ठीक है, अभी हम इसी के बेस पे मैं आपको कुछ बातें बता रहा हूं इंडक्शन में। देखो बिल्कुल सिंपल सी चीज, एक हमारे पास न्यूट्रल चीज है, क्या है, एक न्यूट्रल बॉडी है। न्यूट्रल बॉडी को आप क्या समझ सकते हो, क्या न्यूट्रल बॉडी चार्ज्ड होती है? नहीं, चार्ज तो नहीं होती। क्या उसके अंदर चार्ज हो सकता है? चार्ज तो होगा भाई, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन तो है ना, ओवरऑल बैलेंस है इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स। मतलब न्यूट्रल बॉडी का मतलब आप ये समझो, एक दो तीन चार पांच, पांच अगर पॉजिटिव है, एक दो तीन चार पांच, पांच नेगेटिव है, ये बॉडी क्या है, न्यूट्रल है। अब मैंने क्या किया, एक चार्ज्ड बॉडी लेके आया, मान लो कोई भी एक पॉजिटिव चार्ज बॉडी है। ठीक है, देखो मैं आपको नाम नहीं ले रहा कि मैं फर के ऊपर आपको ये रोड, जो ग्लास रोड है वो रगड़ रहा हूं, या सिल्क पेपर के ऊपर इबोनाइट रोड रगड़ रहा हूं। ठीक है, आप उसमें कंफ्यूज हो जाओगे, मैं बिल्कुल सिंप्लीफाई करने की कोशिश कर रहा हूं, एनसीईआरटी में दे रखा है और आपका हेल्प बुक जो भी होगी उसके अंदर दे रखे दो तीन। ठीक है, किसको किस पे रगड़ने से क्या चार्ज आता है, वो एक दो चीज वो पढ़ लेना, वैसे आता नहीं है वो भी आपको बता रहा, लेकिन इंडक्शन इंपोर्टेंट है, जो चीज आपको बता रहा हूं वो समझने के लिए वो इंपोर्टेंट है। अगर आप वो समझ गए ना, एक दो चीज मेमोराइज तो आप कर सकते हो, उसमें कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। ध्यान देना, जब मैं इसको इसके नजदीक लेके गया ना, इसको मैं इसके नजदीक लेके गया, तो इसको इसके नजदीक लेके गया, तो इतना मतलब ज्यादा नजदीक हो गया। तो वैसे आप इतना भी नजदीक जो मैंने बनाया था ना, वो भी कोई गलत नहीं था। मैं इसको इसके नजदीक लेके आया तो इसके नजदीक आ चुका है। अब आने के बाद मैं, आप ध्यान दो एक बात, ये पॉजिटिवली चार्ज है, क्या ये पॉजिटिव को अपनी तरफ खींचेगा? नहीं, सिमिलर चार्ज है, ये क्या करेगा, रिपेल करेगा, तो पॉजिटिव चार्ज दूर दूर हो जाएंगे, दो तीन चार पांच, पांच है ना प्लस। और अनलाइक चार्जेस क्या करते हैं, अट्रैक्ट, एक दो तीन चार, ये क्या हो गया, इधर आ गया, हो गया कि नहीं हो गया, ऐसा होगा ना। आप भाई दिमाग लगाओ, देखो सिंपल सी बात है कि एक बॉडी है वो न्यूट्रल है, न्यूट्रल है मतलब उतने पॉजिटिव है उतने नेगेटिव है। मैं एक चार्ज बॉडी को लेके गया हूं और चार्जेस की प्रॉपर्टी होती है सिमिलर चार्जेस रिपेल करते हैं, तो पॉजिटिव को दूर फेंक देगा, इधर चला गया, और अनलाइक चार्जेस क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, तो नेगेटिव चार्ज इधर आ गया ना, मतलब चार्ज सेपरेशन जनरेट हो गया, क्या हो गया, चार्ज सेपरेशन जनरेट हो गया। अरे यही तो हुआ है, इसको कह देते हैं इंडक्शन, ये क्या हो गया, चार्ज सेपरेशन जनरेट हो गया, ये क्या हुआ आपका, इंडक्शन हुआ। अब हम जो बात कर रहे थे, किसी भी बॉडी को हम चार्ज कर सकते थे, एक तो फ्रिक्शन से, ठीक है, फ्रिक्शन से हमने रब किया, इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया, किसी ने गेन किया, जिसने गेन किया वो नेगेटिव चार्ज, जिसने छोड़ दिया वो पॉजिटिव चार्ज। ठीक है, तो अब यहां पे ये तो पहले से पॉजिटिवली चार्ज था, जो इंडक्शन था, वी कैन चार्ज एनी बॉडी विद द हेल्प ऑफ इंडक्शन। हाउ कैन वी चार्ज एनी बॉडी विद द हेल्प ऑफ इंडक्शन, इफ सपोज वी वॉन्ट टू चार्ज दिस बॉडी विद अ पॉजिटिव चार्ज, अगर हम इसको पॉजिटिवली चार्ज करना चाहते हैं, तो ये जो बॉडी है ना, जो अभी जिसके अंदर इस टाइप से था, इधर नेगेटिव था, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, ये था, तो हम क्या करेंगे, इस साइड को क्या कर देंगे, अर्थ कर देंगे, क्या कर देंगे, हम अर्थ कर देंगे, इस साइड को अर्थ कर दिया, तो ये चार्ज तो चला गया आपका क्या, ग्राउंड में चला गया कि नहीं चला गया, और ये बॉडी ओवरऑल इस पे क्या हो गया भाई, पांच माइनस, तो आपने कहां भेज दिया, ग्राउंड में भेज दिया, अब ये खाली इस पे क्या बच गया, पांच प्लस बच गए। ठीक है ना, तो ये बॉडी क्या हो गया आपकी, चार्ज होगी। अगर आपको नेगेटिवली चार्ज करना होता तो आप पॉजिटिव को क्या कर देते, अर्थ कर देते। ठीक है ना, ये था बस इंडक्शन में, और कुछ भी नहीं था आपका, सिंपल सी बात थी। ठीक है ना, या एक और एग्जांपल देख लो, एक और एग्जांपल आप ऐसे देखो, आपके हम इस टाइप से भी तो कर सकते हैं चार्ज, ये दोनों टच है, मतलब इस टाइप से दो बोल से टच है। ठीक है, तो दोनों न्यूट्रल है, दोनों क्या थी, न्यूट्रल थी, पहले ये दूर था, मतलब इस पे दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार,
एक्स है, ये भी न्यूट्रल, चार प्लस और चार माइनस, चार प्लस और चार माइनस, हम सपोज कर लेते तो न्यूट्रल है ये, ठीक है, ए स्क्वायर था ये बी था, दोनों मेटेलिक थे। अब मैं इसको इसके नजदीक लेके गया, नजदीक लेके गया तो प्रैक्टिकली हमने क्या देखा, मैं इसको रब कर देता हूं, जब मैं इसको नजदीक लेके आ चुका हूं ना, आपको पता है सिमिलर चार्जेस रिपेल करते हैं और अलग चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं, तो पॉजिटिव पॉजिटिव को क्या करेगा, रिपेल, देखो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार चार कितने हो गए आठ, एक दो तीन चार पांच छ सात आठ, ऐसे ही आठ माइनस आएंगे, एक दो तीन चार पांच छ सात आठ, ठीक है, ये ए था ये बी था, इस टाइप से हो गया, हो गया कि नहीं हो गया, जब हम इसको इसके नजदीक ला चुके हैं पास आने के बाद में, ठीक है। अब अगर हम क्या करें, दोनों को अलग कर दें, दोनों को हम इनको सेपरेट कर दें, तो ए के ऊपर एक दो तीन चार पांच छ सात आठ नेगेटिव चार्ज आ गया, सिमिलरली द बॉडी बी विल कैरी द पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, किसकी वजह से आ गया, इंडक्शन की वजह से, हमने इनको सेपरेट आउट कर दिया, तो इंडक्शन से हमने क्या कर दिया, किसी बॉडी को चार्ज कर दिया, तो हमने किया क्या, देखो इंडक्शन के अंदर क्या हुआ, व्हेन एवर एनी चार्ज्ड बॉडी इज ब्रॉट नियर एनी अनचार्ज्ड बॉडी, जब हम एक चार्ज बॉडी को अनचार्ज बॉडी के नजदीक लेके आते हैं, देन देन द अपोजिट चार्ज या देन द चार्ज सेपरेशन अकर्स, तब क्या होती है, चार्ज सेपरेशन हो जाती है एंड अपोजिट चार्ज कम्स on nearer surface and overall body still remains electrically neutral, overall body अभी भी क्या रहती है, न्यूट्रल, ध्यान दो आठ तो प्लस थे दोनों पे मिलाकर, आठ माइनस थे, अभी भी आठ माइनस और आठ प्लस, अभी भी ये न्यूट्रल था, हमने अलग कर दिया, वो बात अलग है, ठीक है, लेकिन ये क्या था, न्यूट्रल था, कहने का मतलब व्हेनेवर एनी चार्ज बॉडी इज ब्रॉट नियर एनी अनचार्ज बॉडी देन द चार्ज ऑफ अपोजिट पोलैरिटी रिजाइड्स ऑन द नियरर सरफेस ऑफ बॉडी एंड द बॉडी ओवरऑल रिमेंस इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, कहने का मतलब जब हम एक चार्ज बॉडी को अनचार्ज बॉडी के नजदीक लेके आते हैं तो ये मान लो पॉजिटिव है, तो इसका अपोजिट पोलैरिटी, पॉजिटिव का अपोजिट क्या होता है, नेगेटिव, वो उसके नजदीक वाला सरफेस, नजदीक वाला सरफेस ये है ना कि ये, तो इधर क्या आ जाएगा नेगेटिव, इधर क्या आ जाएगा पॉजिटिव, और ओवरऑल बॉडी का भी क्या है, न्यूट्रल है, हाँ अगर आप अर्थ कर दोगे एक साइड को तो ये क्या हो जाएगा, आपका चार्ज हो जाएगा, ठीक है, क्लियर, ये था आपका इंडक्शन, सिंपल सी बात थी, ठीक है, अगर जिस भी बच्चे को डाउट था वो देख लेना भाई, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, और फिर मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं, देखो आप वीडियो को लाइक करना, आप वीडियो को शेयर करना, आप चैनल, आप इसको चैनल को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने फ्रेंड्स से भी बोलना शेयर करने को, देखो लॉकडाउन हम भी इंजॉय कर सकते थे घर में खाली बैठ के, ठीक है, नॉर्मली सुबह निकलते हैं घर से रात तक बिजी रहते हैं, तो लॉकडाउन तो इंजॉय कर सकते थे, लेकिन फिर भी हम पढ़ा रहे हैं, तो प्लीज आप इसको सब्सक्राइब करना, और जितना जल्दी से जल्दी आप फालतू से फालतू सब्सक्राइब करेंगे तो कुछ सब्सक्राइबर लिमिट होती है, वो लिमिट अगर क्रॉस हो जाएगी तो हम यूट्यूब लाइव जा सकते हैं, आपकी क्लासेस लाइव हो सकती है, लाइव का बेनिफिट ये होगा कि अब मैं लाइव आपको पढ़ा रहा हूं, अब मैं आपसे ये पूछ सकता हूं आया आपको समझ में कि नहीं, अब जैसे मैं यहाँ पे साइड में खड़ा हो जाता हूँ, कई बार बोल देता हूँ कि नोट्स बना लेना है, कई बार स्क्रीनशॉट ले लो, कभी कभार बोल देता हूँ, तो मैं साइड में खड़ा हो गया, मैंने 5 सेकंड वेट किया, अगर आपको समझ में आ गया यस, तो मेरे को भी पता चल जाए हाँ भाई साइड बाई साइड समझ में आ रहा है, मतलब फीडबैक मेरे को साइड बाई साइड मिलती रहेगी, अगर किसी ने नो कह दिया या उसमें कोई भी पॉइंट मेरे को ये पॉइंट समझ में नहीं आया, तो मैं साइड बाई साइड उसको दोबारा समझा सकता हूँ, दोबारा साइड बाई साइड समझाने से क्या होता है, अभी तो एक ही तरफ से इंटरेक्शन है, ठीक है,
तो ज्यादा से ज्यादा आप सब्सक्राइब करोगे ना, और उसे भी अगर बोलोगे सब्सक्राइब करने को, व्यू बढ़ेगा, लाइक्स बढ़ेंगी, ठीक है। तो उससे क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करने से हम लाइव आ पाएंगे, और लाइव आने से बेटर सिर्फ ये होगा, एक तरफ के इंटरेक्शन से दोनों साइड की इंटरेक्शन ज्यादा बेटर होती है। और दोनों साइड की इंटरेक्शन होगी तो हमारा जो क्लास होगी वो उसका एनवायरनमेंट भी बेटर होगा, और आपसे फीडबैक भी मिलती रहेगी, वो और भी बेटर होगी, ठीक है। और आपको भी कुछ और बेटर समझ में आएगा। कुछ बेटर समझ में आने का मतलब, मान लो कुछ आपको नहीं समझ में आया तो वो आपका डाउट साइड बाय साइड आपका क्लैरिफाई होता रहेगा। अभी तो मान लो आपको कोई डाउट है, आपने कमेंट सेक्शन में डाल दिया, फिर कमेंट सेक्शन के अंदर डाला, तो फिर कई बार ये देखा जाता है कि भाई दो चार डाउट होंगे, एक साथ लेंगे उसको, तो उसमें थोड़ा टाइम लग जाता है, ठीक है। या मान लो तभी भी आपकी वीडियो निकाल दें, एक दिन बाद भी अगर उसको आपका देखा और उसको नई वीडियो निकाली, तो फिर भी एक दिन तो हो गया ना, ठीक है। तो आप फालतू से फालतू शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, जिससे कि आपका हाथों हाथ आपके जो प्रॉब्लम है, जो डाउट है, वो आपका क्लियर होते रहेंगे। 1000 सब्सक्राइबर होते ही हम लाइव जा सकते हैं, और लाइव जाने से आपको बाई चांस ये हो कि कोई प्रॉब्लम भी हो, मान लो हम कहीं बाई चांस, मान लो मैं ही बाहर गया हूँ, या कोई दूसरा केमिस्ट्री वाले सर बाहर गए हैं, मैथ वाले सर बाहर गए हैं, और मान लो कोई अर्जेंट काम है, तो वहां से भी आपको लाइव होके, आपको मान लो अवेलेबिलिटी ना अवेलेबिलिटी के टाइम पे भी हम क्या कर सकते हैं, आपको इजीली पढ़ा सकते हैं, इजीली सिखा सकते हैं। हम लोगों की लाइफ ही आप लोगों को पढ़ाने के लिए, सिखाने के लिए है, ठीक है। तो प्लीज आप इसको सब्सक्राइब करना, और अपने नोट्स जरूर बनाना, नोट्स अपने बनाते रहो, ठीक है। जितना नोट्स बनाओगे आपका उतना बेनिफिट होगा। थैंक यू सो मच, कल मिलते हैं, कल इससे आगे बढ़ेंगे। तो हमारा आज डाइपोल का एक सेल इक्वेटोरियल या एनी पॉइंट, ये हमारा क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है। आगे हमें डाइपोल के बारे में पढ़ेंगे, डाइपोल की कुछ एक तो पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे, और एक हम निकालेंगे टॉर्क, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट टाइम मिलते हैं, थैंक यू सो मच।